शांति जी हुंदी बिलो साडे आउण ते बस मौत ही मिले सानू हथ पाउण ते ओदा जनहत विच जारी कीता सरकार लाई पाबंदी होई आ साडे वांगू जाउण ते। ऑलराइट गाइस, तो ये हमारा चलता फिरता घर अभी बन के तैयार हो चुका है, लेकिन मैं आपको अंदर की एंट्री तभी दूंगा जब आप इस वीडियो को लाइक करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कुंदे तो गाइस यार हम पेश आपके सामने अंडर ट्रक एक बहुत ही शानदार लग्जरी हाउस। आ जाओ देखो।